ऐसा कौन सा पक्षी है जो चल तो सकता है लेकिन उड़ नहीं सकता? मोर। मोर उड़ सकता है। शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग? शुतुरमुर्ग तो बहुत बड़ा पक्षी हो गया, वो भी थोड़ा थोड़ा उड़ सकता है। तो नहीं पता। तो गाइस आप बताएं, ऐसा कौन सा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता? जिसका भी उत्तर सही होगा उसका कमेंट पिन कर दिया जाएगा।